लाइन अप चेक करो कितना प्यारा है, बहुत ही चेक करो। ओह माय गॉड, सुपर चार्ज डेंजर है भाई, तेरी everything on that car. Porsche. Whoa, what are you? The pedal isn't like this check the race car. Damn, check the race class. That's kind of cool. Check the body. All the line जो ten truck हुआ है। हाँ जी गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हो सारे? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। आज है अपनी मंडे मॉर्निंग। आज अपने काम नहीं था क्योंकि आज फैमिली डे है, तो इसलिए आज अपन चिल करने जाएंगे कहीं। आज अपन वैसे देख तो लिया होगा अपने थंबनेल में, तो बता देता हूँ, बाकी सरप्राइज रखना था वैसे तो मुझे। पर आज अपन जा रहे हैं कनाडा ऑटो शो में, टोरंटो में है। वहाँ पे टोरंटो में जा रहे हैं अपन मेरे दोस्त के साथ। तैयार हो गए हैं अभी, वैसे 9 ही बजे हैं भाई। आज 10 अलार्म सेट करके उठना पड़ा। वही अभी तो फिलहाल तो 9 ही बजे हैं, बाकी 10:30 बजे चालू होता है। तो हम खुलते ही चले जाएंगे क्योंकि क्या भीड़ बहुत हो जाती है वहाँ पे, इसलिए अभी तैयार हो गया मैं तो टाइम पे। अब देखते हैं वो कब आएगा, और बस आज निकलते हैं। उम्मीद करते हैं बढ़िया हो अपना आज का दिन अच्छा निकले, और उम्मीद करता हूँ आप सबका भी अच्छा गया हो। और बस लेट्स सी हाउ इट गोस, लेट्स गो गाइस। हाँ जी गाइस, जा रहे हैं अपन अपनी राइड आ गई है। अपनी राइड कहाँ पर? ये राइड अपनी बच्चा आया लेने, अपने को बच्चे के साथ जाएंगे आज। कार से पर्स निकालना है। क्या आजकल के बच्चे भाई हरकतें करने से बाज नहीं आते। चलो oh my god, what's up boy guys? जा रहे हैं गाइस, ऑन द वे गाइस, ऑन द वे टोरंटो। गाइस आ गए टोरंटो में अपन। बस पार्किंग ढूंढ रहे हैं, पार्किंग ढूंढना सबसे ज्यादा मेन। डॉलर्स पार्किंग में जा रहे हैं, पार्किंग में लगी है अपने को। ब्रदर चेक करो गाइस, अच्छी स्ट्रीट्स हैं, पूरी NYC वाइब है गाइस यहाँ पे। We're like not far from it. I know, but still. It's Toronto, guys. Toronto. We're a kilometer and a half. Yo, guess what it is? It's a fucking Toronto. Know what I'm saying? Guys, Toronto. ये पार्किंग, उधर पार्किंग बड़ी खाली बिल्डिंग है, बहुत सारा बहुत कुछ है। Is it $12 for the day? तो बस अब उतर के यहाँ से 1 किलोमीटर दूर है। चेक करो, यहाँ पे जाना है बड़े को 7 मिनट, 1.1 किलोमीटर से। गाइस चेक करो गाइस, एक ये बाकी अपना वॉक करके जाएंगे यहाँ से। ये ठंड है भाई, अपने जैकेट की चैन लगा ली। या यू देयर, लेट्स गो। यस ये टावर बाद में होएगा इस बिल्कुल। That's what I said. बाकी बढ़िया, गुड। ऐसा आ गए यहाँ पे, वो एंट्रेंस वहाँ पर है। ये तो बस चलता है। ऐसा लेवल लग गया है, स्टैंप लगा दिया उन्होंने टिकट देख के हमारी। बाकी ऊपर जा रहे हैं शो में अपने, देखते हैं क्या सीन है। Yo, we should start. Yo, it's yo, damn. Yo, damn. we should start betting, bro. Betting what? Look at that. Look at that fucking summit. What? Oh, shit, guys, आ गए अपन। ये चेक करो, cool car guys, cool car, Range Rover, Defender Range Rovers. What's these? Race car guys.
Honey bee. Gurshaan, What? Gurshaan, how are you supposed to get those lug nuts off? Damn. That shit is like. 10 wall sockets. Wheels check करो भाई कितने सुंदर है wheels. Damn. Aston Martin Valkyrie guys. Damn. Valhalla. Fuck. महंगी चीज है. Yo. Yo, this would be the closest forever to a Bugatti. Bro. I know. Guys, Yeah. check करो. I'm just sitting in Damn. बहुत ही ज़्यादा सुंदर चीज है. Yo. Guys, back check करो. Oh my god. It's called a mistrial, bro. Damn, bro. Check करो. Beautiful guys. Oh, exhaust comes at the bottom. Damn. Check करो. Yo, that's the wastegate on the top. Yes, bro. Yes, bro. Let's check. Damn, भाई इतनी सुंदर चीज है भाई. Check the Rolls Royce. Damn. क्या ही बोल रहे Yo, I भाई. kind of like the way that some Guys, Mercedes section. GT53. C300. Cool car भाई. ये check करो interior. Yo, Maybach. Damn. भाई कार और Ferrari section check करते हैं भाई. Ferrari, यो Maserati का है. Check करो. सुंदर भाई. 2 hours, buddy. 2 hours? भाई खतरनाक ही यार. देख कैसा फील होता है. क्या ही चीज़ है भाई. खतरनाक. नाइस गाइस. XRT भाई ये तो पीक ऑफ रोडिंग एडिशन है. उसके तो साइड ग्लास भी नहीं है. कैमरा है भाई. नाइस. गुड एस कार. निसान सेक्शन में आया मैं. निस्मो यो Armada Nissan Nismo. That one is actually kind of cool. The That Nismo should be Armada. busted. 350. Cool cars. Nice. बढ़िया यार. Body kit on it, bro. That's release. Paint बढ़िया था. ये check करो. Off-roading और Rubicon off-roading pickup truck. You see how it looks aggressive Fiat. from every angle here? We have the performance hood with the marker lights in the hood scoop. So if you go compare with the 2500s Ram and the truck. 3500s over there, the marker lights are Sundar on the बढ़िया. roof here. Here for the RHL, they are in the hood. गानी कौन सी है? गानी यूटोपिया guys. बहुत सुंदर कार है यार. अलग ही कार है. अलग ही जमाने की कार है. Beautiful car guys. Like shit. ये Teslas guys. Yeah, Tesla. what car is that? Yo. That's cool as. P1? Nice. P1 guys. F. Yo, that's F1. Damn. ये पुरानी कार है. बहुत ज़्यादा पुरानी है. बहुत महंगी कार है पर ये. तो ये P1 new car. Damn. उधर P1 है. P1 guys. Beautiful car. Guys W1 है ये तो. ये नई कार आई है. भाई बैक एंड चेक करो. इतनी सुंदर कार है यार. Damn. ये चेक करो. कूल कार है. ये SLR है. McLaren SLR है. भाई Porsche. Whoa. Wow. Beautiful. Check करो यार. कितनी सुंदर लग रही है. बैग है. Beautiful है. ये बहुत ही सुंदर कार है. वो चेक करो. भाई इंटीरियर है. कितना क्लीन है. कितना सुंदर. All that. It's like. Man, look at the everything on that car. Oh, yeah. बहुत ही सुंदर कार है यार. Wow. Wow. By 650 heavy guys. 8 inches Check it wider out. than the regular Ram 1500 model. Yo. Yeah, this is hard. भाई supercharged engine है guys. Wow. Beautiful. बहुत सुंदर है. Optimized your ability. We're so Damn. proud of the lineup this year, but don't take my Cool word car. for it, right? भाई
National Award Truck of the Year by Motor Trend. We are 6.2 liter. Supercharged. Yo, 6.2 liter turbo. This is a Hellcat. Oh, see, it's a yeah. Wow. Guys, बहुत ही प्यारी चीज है guys. Charger step back guys. the बढ़िया paddle है. isn't like the whole paddle, it's just like the little paddle. No, it's this. Yes, this button. Yes, interior बढ़िया. Charger. Thank you, Charles. Ladies and gentlemen, it is my absolute बढ़िया यार, थोड़ी सी नॉर्मल सा लुक है इसका, इतनी खास लगती नहीं है मुझे. बाकी यहाँ पे ये जीप में राइडर दे रहे हैं यहाँ पे. मुझे लगता नहीं है मैं जा पाऊँ क्योंकि यहाँ पे, लेकिन ये लंबी, बहुत ही ज़्यादा लंबी लाइन है यहाँ पे. लाइन बहुत ही ज़्यादा लंबी लाइन और इतने इतने लोग And I kind of wish I had this one. This new generation has been reimagined from A to Z, giving you all new robust styling, but still keeping इसमें कार में पैक करके 4x4 लेके capability. निकलते And हैं. inside the Cherokee, you'll see tons of ये innovation. चेक करो. Of course, the heritage of the first ever Jeep Cherokee from 1974 is kind of पूरा shining ऊपर तक through. ये रैंप वगैरह सारे घुमाते फिर चिल करते हैं. ये अभी फोर्ट थी अपनी Fiat 500 ऐसे ऑफ रोडिंग करते जाते हैं, फिर रैंप पे चढ़ाते हैं, वहाँ पे चढ़ा के पूरा एक्सपीरियंस रहता है. gotta show man. बाकी ये फोटो देखो सबकी जिन्होंने भी राइड करी है. बाकी इतनी लंबी भीड़ है, इतनी ज़्यादा लंबी लाइन लगी हुई है यहाँ पे जाने के लिए भाई. इसलिए जाने का थोड़ा सा मूड नहीं कर रहा. बाकी देखते हैं क्या करना है. बाकी ऐसे ऐसे रैंप पे चढ़ाते हैं, सब करते हैं भाई. सब बढ़िया है, कूल है, कूल. Right here, right here. यहाँ पे ऐसे उतरते हैं, एक नंबर है, बढ़िया. गाइस अपन भी लग गए लाइन में भाई, I बहुत think लंबी it's my लाइन है. timing chain, that's what's Oh, for sure. cool. बढ़िया यार, बढ़िया. बैंड मिल गया गाइस, पता नहीं क्यों. You're gonna scan that QR code and beat your ass with it, boy. Yeah, sure. बाकी खड़े अभी ऑलमोस्ट हाफ वे में आ गए गाइस. चलो गाइस, ऑलमोस्ट देयर. आने वाली अपनी बारी. बहुत ज़्यादा. Yeah, that's right. It's about that time, guys. About that time. आ गई अपनी बारी. Let's go. बैठते हैं. Seatbelt over here. Hello there. Hi. I get to see them every now and then. Show me. Yeah. Let's Okay, go. ready? Yes, sir. Let's go. Hang on to your valuables, boys. We don't have doors. Yep. All right, let's get a little sideways, which is why we gotta buckle up. And it looks like Jeep Mountain is clear. Damn. So Jeep Mountain is 30 degrees in the air and 13 feet in Whoa. the summer. Woohoo! Kick it Yeah. out. Whoa. And 30 degrees straight down. All right, we here at Camp Jeep don't believe in Yo. so we're gonna take the stairs. Damn. Getting our steps in. Or I'm getting my steps in all day. Yeah. Must be so hard. My God. So I'm gonna crest over this. And I'll change the screen on ya. We're gonna wait for that traffic to clear before Okay. we go up. So pitch as the vehicle's angled this way, roll is this way. So you can see we're 13 degrees on the pitch, 17 on the roll. Yeah. I've had that number as high as 35. Damn. It'll still, Okay. it's still fine. So you do it on the mountains and stuff too? Well, no, there's other Camp Jeep tracks where we Okay. have other Okay. elements, if you say. Oh, Like okay. that ramp. The last show I did, we had Uh-huh. like two kind of half wedges, I suppose. You Okay. drove up on one wedge and then Uh-huh. you turned and you drove the other way on the other one. That's crazy. And that's where I got up to. How long have you 35. been doing this for? Oh, I've been doing auto shows over 30 years. Damn. That's crazy. Man, cool stuff, man. Cool stuff. Okay. Let's Alrighty, go. hang on. Man. Ew. Oh, damn. Whoa. Man. Thank you, folks. Thank Thanks you for so much. riding with us. Thank you so much.
That was awesome, man. What is it? What? What? Nope. We good? We gotta give it? Thanks, guys. Alright, thank you. What? Oh, I know. Yo, this is so cool. They should have rolled down the windows. भाई spoiler check करो इतना प्यारा. Wow, cool car. Beautiful. Toronto. You can see in tower. देख सकते हैं आप यहाँ से. ये बादलों में सी टावर. लेकिन सुंदर है, बढ़िया ऐसा. सब नीचे दूसरे हॉल में जा रहे हैं, वहाँ पे बहुत कुछ है देखने को मिलेगा अपने. यहाँ जा रहे हैं अपन. भाई भीड़ बहुत ज़्यादा हो गई इस टाइम पर. बहुत ही ज़्यादा भीड़ हो गई. चेक करो भाई. माय गॉड. 8 grand coupe. Can you sit in? Can you sit in these? Yeah. Why not? Try to open it. Oh no. Yeah, that's what I'm saying. We can't. बैठ नहीं सकते. Check करो. 850 है. What's that? Electric or? ये लगी है, पता नहीं क्या जुगाड़ है. अच्छा ये टेस्ट राइड के लिए गए हम सब. Yo, look at this thing. What the? It looks like Golf R. Yo, forged carbon. What generally just call that a golf? Nah, it looks like that. Damn. Cadillac. Yo, Escalade my baby, bro. भाई बढ़िया सुंदर है. चेक करो. कार्बन फाइबर वगैरह. Cool car यार. M5 touring. Nice. Cool interior. बढ़िया है. No problem. But he bumps into me. भाई सबसे प्यारी, मतलब पूरी कार इंडस्ट्री में सबसे प्यारी टेल लाइट्स है भाई. इतनी सुंदर लगती है. चेक करो, बहुत ब्यूटीफुल. ये चेक करो, बकेट सीट्स, भाई कार्बन बकेट सीट्स. बहुत सुंदर है, ब्यूटीफुल. बस ये है यार, ये ड्रॉप टॉप है. ड्रॉप टॉप अच्छी लगती है. ब्यूटीफुल है. Yo, that bucket seat hugs me, bro. चेक करते हैं. वो damn. Wow. भाई खतरनाक है. Cool stuff. Oh, sorry. What? Those intake runners with the ITB? Fuck, I already said it. भाई कितनी प्यारी चीज़ है. भाई इसे चेक करो भाई. Formula 1 Cadillac. इतने चौड़े टायर होते हैं इसके. भाई ये कॉन्सेप्ट मॉडल है, प्लास्टिक का है सर मेरे हिसाब से तो. बाकी ओह मेरा प्यार भाई. एस्केलेड भाई. एस्केलेड V भाई. कूल कार गाइस. रनिंग बोर्ड्स. ओह माय गॉड भाई बहुत ही खतरनाक चीज़ है. चेक करो भाई, बहुत ही सुंदर कार है. ये ना नाइस भाई, बहुत प्यारी चीज़ है. बहुत सुंदर कार है यार. चेक करो कॉन्सेप्ट कार से हैं, कितनी सुंदर लग रही है. अंदर से इंटीरियर कितना सुंदर है. बहुत प्यारी कार है यार. ईवी है वैसे. यो एस्केलेड. ये एस्केलेड बैटरी वाली भाई. ये भी सुंदर कार है. एस्केलेड IQ प्रीमियम स्पोर्ट. कितनी सुंदर लग रही है. वाह. ये भी एस्केलेड ही है. ये पता नहीं कौन सी है भाई. कितनी सुंदर है यार कारें. कितनी प्यारी कारें हो सकती हैं, मतलब यार पूछो ही नहीं.
चेक करो लिंकन्स भाई, लिंकन्स भी बहुत प्यारी कार्स होती हैं, इनका इंटीरियर इतना सुंदर होता है ना, पूछा ही होता है। वो बड़ी ब्यूटीफुल कार गाइस चेक करो, डार्क हॉर्स मस्टैंग, डार्क हॉर्स, ये बहुत प्रीमियम स्पेक मस्टैंग है। ये मस्टैंग जीटी, ये भी अलग ही चीज़ है। ये मस्टैंग अपनी ई-ट्रॉन मैक ई, सॉरी, ये भी ईवीज है सारी। ये इधर तो फिर ईवीज आ जाती है। रैप्टर भाई, ये रैप्टर बहुत प्यारी चीज़ है यार, बहुत सुंदर कार ट्रक है भाई। ये सारे रैप्टर्स आ जाते हैं। ये कौन सा है? ये रैप्टर ही है, ये चेक करो, बहुत महंगी चीज़ है भाई, सुंदर है वो। ये गाइस क्रैश कार, ये क्रैश टेस्टिंग करते हैं ना सेफ्टी के लिए, असली क्रैश कार रखी हुई है। सारे ये एयर बैग्स वगैरह पॉप हुए हुए हैं। वॉल्वो का सेलिंग पॉइंट ही यही है, सेफेस्ट कार है प्लैनेट में, तो या मेक सेंस। या अपनी C8 कॉर्वेट देखते हैं, बढ़िया है। यो कार्बन फाइबर व्हील्स, Yeah. look at the wheels. Oh, yeah. Carbon fiber wheels are yeah, nice. Check their eyes. The carbon fiber wheels is very करो इसकी चुन्नी का बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। यहाँ पे का टैंक भी है, यहाँ पे टैंक शेवी की है, ईवीज उधर बीवी का गया जो सिल्वराडो ईवी, यो ट्रेल बॉस यार चेक वो, ये चेक करो इसके सारे जुगाड़ है। ZR2 भाई बहुत बड़ा इंजन होता है इन ट्रकों का। टूर मैक्स कूल कार का, कूल कार, कूल ट्रक। यप आज ट्रकों पे ट्रक चढ़ा दिया है, अलग ही सीन है। वाह सही है। ये देखो ऑफ रोडिंग कर रहे हैं ट्रक यहाँ पे खड़े खड़े। TRD टर्बो डीजल, I've driven one of these. turbo diesel brother। TRD, are you dumb? TRD does not. It's actually Is- one of 25. Is that a Supra? The Supra, this is our final, and you're making it too. Yeah. So yeah, this is one of 25. Damn. Comes in the final edition. And Damn. so spring of 2026 will no longer have a Supra. That's it. Damn. Damn. That's crazy. What makes this one so special? Just it's our undercover paint job. So it's yeah, our final edition. So Damn. 1 of 25, and this is actually now. Damn. Manual, cool car guys. भाई इसकी क्या चीज़ है, अलग ही अंतर है। Police. Oh, police cars, huh? Okay. Police cars. इस कैफेटेरिया है, यहाँ पे सब खाने पीने का जुगाड़ है। रेस्ट कर रहे हैं यहाँ पे सारे जा रहे हैं। बस हम तो ऊपर जा रहे हैं, ऊपर जाके देखते हैं क्या करना है। गाइस लेगो से बनी हुई कैट लग चेक करो, कूल कार। अब आए अपन ऑडी सेक्शन में गाइस, ये थोड़ा क्लासी लग रहा है। ऑडीज यो
real F1 car, guys. Real F1 car. Check out. Nice. NASCAR. Yeah. ये फूड कोर्ट है, खा रहे हैं लोग आगे दबा के, क्या ही बोल। चेक करो, टू सी भाई कार्बन सिरेमिक्स, कूल कार, मोटरसाइकिल में बैठते हैं, M1000 Four cylinder. What? Yep. Yeah, go get on. Hey. Shit. Oh, damn. Yeah, you make the whole bike go fast. That's kind of cool, man. Yeah, hold both hands on it. Hold these. Here. You make that shit look so small. Brother. Nice, nice. Nice. What? चेक करो, इतनी ज़्यादा भीड़ है, हम टाइम से आ गए, नहीं तो भाई भीड़ बहुत खतरनाक है। इतने लोग, यो लोग गाइस चेक करो, कार्बन सनरूफ है, पूरे ड्रिफ्ट मिलते हैं गाइस। Guys, cool car. Damn, that shit must pimpin' for sure. That's pimpin'. Guys, check करो यार, कितनी प्यारी कार है मतलब. Damn, Porsche intake. They scraped the front lips. That's crazy work. Crazy couple. Wow. Check करो यार, G4 GT और Chiron यहाँ पे. Whoa, cool You car. know, there's a color spec like this that has 170,000 kilometers. Yeah, I've seen that. Yo, fuck. Look at the Porsche. Wow. SV? Wow. Those things are rare, especially if it's a Gator. I know, get it. That's expensive as. Whoa, look at the Ferrari. Look at that. What do you call that? Diablo. Diablo? Yeah. चेक करो गाइस, लाइनअप चेक करो कितना प्यारा है, बहुत ही खतरनाक कार है भाई। चेक करो गाइस, क्लासिक For which famous Italian brand would you drive? भाई, ये है चीज़ है भाई। Damn. Guys, check race car, real race car, Lamborghini Troy. Old car, light भी कार भाई लगी, bikes, dangerous, nice, thank you. हाँ जी guys, निकल गए हैं, बस हो गया आज का दिन पूरा, दिन क्या मतलब शो पूरा हो गया, कुछ है मतलब खास तौर पर बहुत कुछ था मतलब। ये चेक करो, ओलंपिक सेंटर पता नहीं क्या है ये, बाकी बस हम जा रहे हैं कार में, बहुत कुछ मिलता है और बढ़िया था सर, देखने में बहुत कुछ मिला, सुंदर था और बढ़िया यार, बढ़िया। हाँ जी गाइस, चलो चलते हैं, ये लेट्स गो। ओह माय गॉड गाइस, चेक करो ब्रिज, चेक करो गाइस, भाई कार बजा रहा है, वो फास्ट, वो वेरी फास्ट गाइस, चेक करो यार, क्या ही मजा आ रहा है। यो लोअर द विंडो ना, नॉट हियर गाइस, मजा आ रहा है, बढ़िया है, बढ़िया। और चेक करो स्टेडियम वगैरह है, पता नहीं क्या क्या है वहाँ मतलब, यहाँ से कुछ दिख नहीं रहा, बाकी है बहुत कुछ ऐसा देखने के लिए। इधर स्टेडियम है, अरीना वगैरह है, बढ़िया है। गाइस आ गए यार, ओह माय गॉड, बुरा हाल है भाई। स्टॉप इट, आई मैन अप्रिशिएट इट,
No problem, kid. Alright, see ya. Brother. See ya tomorrow. Okay, thank you. Get that. Yes, brother. Oh, buddy got the black cats on too, huh? Oh, what? Ah, you millionaire. Black cats, kid. Oh, yes, sir. Millionaire boy. See Okay, you. bye. अपन मैं सोच रहा हूँ मैं थोड़ा सा जरूरी काम करके आऊँ पहले यार। उड़ता ही जा रहा है छोरा, उड़ता ही, कौन ही रोके इसको। चलो अपन चलते हैं और जरूरी काम करना थोड़ा सा, फिर आएंगे घर वापस। लेट्स गो। हाँ जी गाइस, आ गए घर वापस अपन। बहुत ज़्यादा थक गया हूँ भाई यार, बहुत ज़्यादा चला मैं, थक गया और खाया पिया भी नहीं कुछ। तो अब बस चिल करेंगे यार कुछ देर, फिर देखते हैं क्या करना है। जाएंगे फिर अपन जिम जाएंगे फिर अपन तो। यस, तो अभी पहले तो फ़ोन चार्ज पे लगाएं और कुछ खाए पिए, फिर सोएं, फिर जिम जाएं। चलो करते हैं पहला प्लान करते हैं। फ़ोन को चार्ज पे लगाते हैं अपन। फ़ोन को चार्ज पे लगा रहे हैं, फ़ोन लग गया चार्ज पे। अब खाने पीने के लिए कुछ देखता हूँ क्या खाऊंगा। हाँ जी गाइस, अभी थोड़ी देर सो के उठा हूँ और अब उठ के अब तैयार हुआ हूँ वापस। अब जिम चलते हैं और फिर करते हैं थोड़ी सी मेहनत। Guys, this guy is working on it for sure. Guys, ये तो कलाल हो गई। जिम तो बंद है आज, फैमिली डे है तो जिम बंद है। मुझे लगा खुला होगा यार। यार ये तो मेरे साथ धोखा कर दिया जिम ने। Oh my God। चलो कोई बात नहीं, क्या ही कर सकते हैं। वापस चलते हैं घर, और तो क्या ही है। बाकी अब सोच रहा हूँ यार कुछ खाने पीने के लिए बनाऊँ कि ना। माय गॉड, बहुत बड़ा दुख है भाई, बहुत ज़्यादा बड़ा। चलो भाई, किस्मत इतनी अच्छी है अपनी, यह भी बंद है। किस्मत क्या यार, मैं थोड़ा सा मैं भी गंवार हूँ दिमाग से, थोड़ा सा पैदल हूँ। फैमिली डे के दिन ही सारा कुछ देखना था मुझे भी। चलो कोई बात नहीं यार, अब तो क्या ही करें, हम तो सीधा घर चलते हैं अपना चुपचाप। फिर बस बैठते हैं। ये टिम तो खुला है यार, एटलीस्ट टिम तो ले लूं मैं। टिमी तो जरूरी है यार, अपना टिमी। वो हॉकी स्टिक्स, ये पहली बार देखा मैंने। टिमीज ले लिए गाइस, बढ़िया यार। खाली है एरिया, बढ़िया मौसम है। $5 पक्के, पता नहीं यार कैसे इसको रिकवर करूँगा इतने पैसों को। भाई गरीबी ऑन पीक है ये क्या। ऐसी गौतम सिटी वाली फीलिंग आ रही है, पता नहीं क्यों ना। ऐसा लग रहा है गौतम सिटी में घूम रहे हैं, बिल्कुल सुनना ऐसी सी फीलिंग आ रही है। बाकी बढ़िया यार, सुनने रोड है, बारिश सी है थोड़ी सी, बढ़िया लग रहा है। बढ़िया भाई, मज़ा आ रहा भाई। क्या ही बोले भाई, मैं हूँ इतना लेम भाई बुली मत करना कमेंटों में, और तो क्या ही है। चलो नाइस है, नाइस। घर आ गए गाइस अपन। बाकी ट्रिप चेक करो, जिम ट्रिप अपनी बढ़िया, एक नंबर लग रहा है। Beautiful guys, beautiful guy. Look at me, like, how can this beautiful be in front of you? I mean, like, क्या ही बोलूँ, आपको ही देख के ऐसा होना चाहिए भाई, इतना सुंदर लड़का आप देख पा रहे हो टीवी पे। Oh my God, बातें ही अलग है गाइस, बातें ही अलग है। देखो अब हुई मैं इतना सुंदर तो क्या कर सकते हैं। आगे चेक करो भी, देखो तो सही भाई,
6.5 फुट का गबरू जवान मुंडा आप देख पा रहे हो। नाइस। चलो अब मैं खाने के लिए बनाने की सोच रहा हूँ फ्राइड राइस बना लूँ, जो कल भी ले जाएंगे। और तो क्या ही है यार, और मेरा कुछ बनाने का मूड नहीं है बिल्कुल भी। कुछ है नहीं वैसे बनाने के लिए, क्योंकि टमाटर नहीं है मेरे पास। तो सब्जी भी मैं कौन सी बनाऊंगा, आलू मटर बना सकता हूँ बनाने के लिए, पर फिर वही बात है ना, क्यों बनाऊँ, मेरी मर्जी। भाई मेरी मर्जी भाई, क्या बोलता है पता नहीं क्या था यार वो, भूल गया मैं। चलो कोई बात नहीं, बाकी मेरी अपनी मर्जी है भाई, मैं जो मर्जी करूँ, इंडिपेंडेंट हूँ मैं हूँ फ्री विल का। हाँ, फ्री विल का अपनी का इस्तेमाल करूँगा ना, क्या दिक्कत है। तो चलो जाते हैं, खाते पीते हैं। चावल डाल दिए बनने, आलू डाले, और अब सब्जी वगैरह काट लेते हैं, तड़का लगाते फिर बनाते हैं फ्राइड राइस। ये जी फाइनली बन गया अपने फ्राइड राइस। अब चम्मच लेके प्लेट लेके अंदर रखाते हैं, फिर खाएंगे, थोड़ी साफ सफाई करके। गाइस अब हो गया टाइम सोने का, सब खा लिया, रोटी खा लिया भाई, 1 बजने वाले हैं यार, बहुत लेट हो गया। मैं दिन में सो गया था तो अब नींद ही नहीं आ रही, पता नहीं क्या दिक्कत है यार, सच में ये बहुत दिमाग खराब होता है इस मामले में। दिन में इतनी नींद आ रही थी मुझे, मैं सोना ही जरूरी था मेरा, तो सो गया। अब रात में अब नींद ही नहीं आ रही, फिर सुबह और जल्दी उठ नहीं पाऊंगा मैं, ओ माय गॉड। पर चलो कोई बात नहीं, अब जो है सो है। तो बस अब व्लॉग तो बनाऊंगा नहीं, तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। थैंक्स फॉर वॉचिंग। व्लॉग पसंद आए तो जरूर फिर लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें, 10,000 सब्सक्राइबर करने हैं अपन को गाइस। और थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू इन नेक्स्ट व्लॉग, बाय गाइस।